एक कफ सिरप ने 12 मासूम बच्चों की जान ली। मध्य प्रदेश और राजस्थान में मिलकर अब तक 12 बच्चे इसके शिकार हो चुके हैं। सोचो, जहां दवा जिंदगी बचाती है वहां एक गलत सिरप ने मासूम बच्चों की जान ली। मध्य प्रदेश में कोल्ड्रेस सिरप, राजस्थान में असून फार्मा का सिरप, दोनों में DEG यानी डाइएथिलीन ग्लाइकोल जैसे जहर का हाई कंसंट्रेशन पाया गया, जिसके इफेक्ट से बच्चों की किडनी फेल हो गई। राजस्थान में गवर्नमेंट ने इस सिरप के 22 बैचेस बैन कर दिए, ड्रग कंट्रोलर सस्पेंड कर दिया गया और डॉक्टर प्रवीण सस्पेंड किया और कफ सिरप का डिस्ट्रीब्यूशन भी रोक दिया। हर पेरेंट्स के लिए एक वार्निंग है कि बिना डॉक्टर की एडवाइस के कभी भी बच्चों को कफ सिरप ना दें। और आपको क्या लगता है कि इसमें किसकी गलती है? कमेंट में अपनी राय जरूर दें।